हेलो दोस्तों स्वागत है आपका सॉल्यूशन नजर में दोस्तों असंगठित कामगारों के लिए शुरू की गई मध्यान्ह भोजन योजना इस योजना को लेकर अपडेट आई है जिसमें कहा गया है कामगारों को हर दिन यानी डेली का एक सौ बैंक खाते में देना चाहिए क्या है पूरी जानकारी और अपडेट जानने के लिए आप लोग तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेलाइकन को प्रेस जरूर करें दोस्तो लोग उस अपडेट को देख सकते हैं असंघटित कामगारासाठी सुरू असलेली मध्यान्ह भोजन योजना त्वरित बंद करून प्रतिदिन एकशे पंचवीस रुपये कामगाराच्या बँक खात्यात वर्ग करा अशी मागणी समर्पण मजदूर संघाचे अध्यक्ष डॉक्टर करण सिंग गुले यांनी मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यांच्याकडे केली आहे कामगारों कामगारो लिए शुरू की गई मध्यान्ह भोजन योजना इस योजना को तुरंत ही बंद करके हर दिन एक सौ पच्चीस रुपये कामगारो केंक खाते में जमा करना चाहिए। इस मागणी को मजदूर संघ के अध्यक्ष डॉक्टर करण सिंह घुले इन्होंने मुख्यमंत्री साहेब एकनाथ शिंदे को मागणी की है अधिक माहिती देताना डॉक्टर घुले म्हणाले महाराष्ट्र शासनाच्या कामगार मंत्रालयाचे अंतर्गत असलेल्या कामगार कल्याण मंडळाकडून असंघटित कामगारांसाठी मध्यान्ह भोजन ही योजना सुरू करण्यात आलेली आहे हिंगोली जिल्ह्यात एका कंपनीला कामगारांना भोजन पुरवण्याचे कॉन्ट्रॅक्ट मिळाले होते त्या ठिकाणी जाऊन पाहणी केली तेव्हा चपातीला बुरशी लागली धान्याला कीड लागली कांदे सळलेले आहेत असे त्यांच्या निदर्शनास आले आगे जानकारी देते हुए डॉक्टर गुले कहा कामगार कल्याण मंडळ असंगठित असंघटित के लिए मध्याहन भोजन योजना सुरू की गई है हिंगोली जिले में कामगारों को भोजन पुराने का काम कंपनी को दिया गया था जिसमें देखने को ये मिला चपाती को बुरसा लगा है और धान्य को भी कीड़े लगे हैं यह सब देखने को मिला शिंदे सरकार ने मध्यान्ह भोजन योजना त्वरित बंद करु प्रतिदिन एकशे पंचीस रुपये प्रमाणित पैसे नोंदित कामगारा खात्यावर वर्ग करावी अशी मागणी डॉक्टर गुले यांनी केली आहे लौकरच राज्य के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ये भेट घेन हा मध्यन भोजनाचार सोला गोधल निर्देशनास आन देने बांधकाम कामगाराला न्याय मिल दोस्तों इसलिए शिंदे सरकार ने मध्यन भोजन योजना को तुरंत ही बंद करके हर दिन एक सौ कामगारों के बैंक खाते में जमा करना चाहिए इस तरह से मांगनी की है दोस्तों आपकी क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए बस आप भी खुश रहिए और अपने पूरे परिवार को हमेशा खुश रखिए थैंक यू